अरे रानी चिड़िया ये मेरी डॉल ले लो। अरे नहीं नहीं रानी चिड़िया ये मेरी यूनिकॉर्न ले लो। अरे नहीं नहीं रानी चिड़िया ये मेरी चॉकलेट ले लो। अरे नहीं नहीं रानी चिड़िया ये मेरी बर्गर ले लीजिए और मेरे तरफ चले आइए। अरे नहीं नहीं रानी चिड़िया ये मेरी सेब ले लीजिए और मेरे तरफ चले आइए। अरे नहीं नहीं रानी चिड़िया ये मेरा केला ले लीजिए और आप मेरे तरफ जल्दी से चले आइए। हे प्रभु, आप मेरी मदद करिए। मैं किस चिड़िया की तरफ जाऊँ, मुझे कुछ नहीं समझ आ रहा। रानी चिड़िया जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं इनसे कह दो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। उसके बाद मैं तुम्हें एक उपाय बताऊंगा। अरे दोस्तों, आप लोग जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। रानी चिड़िया आप इन दोनों चिड़िया में से किसी के पास मत जाओ, ये दोनों भूतिया चिड़िया है।